देखो भाई ट्रॉली फंसी हुई है, 5 ट्रैक्टर लगाया है और पीछे 2 और लगाएंगे अभी। देखो ट्रॉली में कितनी बलुआ है, ओवरलोड है। अब देखो भाई तानेगी कि नहीं भाई, बताओ आप लोग कमेंट में बता देना भाई, तानेगी कि नहीं। ओ तान दिए, देखो पीछे वाली देखो कैसे कूद गई, जंप मार गई। बाप रे। देखो भाई 60 ट्रैक्टर ट्रैक्टर लगाया तब भाई निकली, तब देखो भाई, नहीं तो निकली ही नहीं थी, निकल नहीं रही थी। लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर देना भाई, और ऐसे ऐसे वीडियो देखने मिलेंगे भाई।